not answering those questions tonight. Thank you. I'm not answering those questions tonight, darling. Thank you. Wrong time, wrong place. Being an actor and part of the film industry, she wants to ask questions to you. Ma'am, recently, Ajay Devgn sir opened up, reacted to the allegations that were made against him because his scholarship. I'm not answering those questions tonight. Thank you. I'm not answering those questions tonight, darling. Thank you. Wrong time, wrong place. I think हर award कुछ ना कुछ मायने ज़रूर रखता है और जब भी एक award मिलता है आपको तो हमेशा बहुत बहुत खुशी होती है. So thank you so much for giving me this award. I really appreciate it. I'm not answering those questions tonight. Thank you. I'm not answering those questions tonight, darling. Thank you. Wrong time, wrong place. And Kajolji, 16th birthday celebrate kiya. जी, बिल्कुल. सोलह साल की है वो. I think you can give her a break. और उसने अपना 16वां जन्मदिन अभी celebrate किया है. अभी के लिए वो 10वीं में है. And she is preparing for her board exams. That's it. Thank you. Yeah. Plans for your future? As of now, there is absolutely nothing. So maybe I'll take another 2-year break. Who knows? And but yes, I am planning something. Hopefully, I'll be able to announce it soon. Production. आपने सुना था कि अजय जी के साथ भी और कॉमेडी कोई collaborate करेंगे आप कोई film के लिए या future film के लिए? As of now, he has not told me anything. अभी तक तो अजय जी ने मुझे कुछ बताया नहीं है. Fans to come director? No. I think that's very clear in my this thing. No, not turning director anytime soon. Thank you. Thank you so much. Hello. Hello. Start here. Hi. Okay. I don't know if there is a bigger honor than receiving an award that has celebrated excellence in the entire business and the art of making Indian films, because it's an honor to receive an award that is a dedication to the father of the Indian film industry. So मेरे लिए ये बहुत ही अहम शाम है. एंड हमेशा सोचते हैं, लाइक मैं कल से अपने फ़ोन पे गूगल किए जा रही हूँ बार बार, दादा साहेब फाल्के अवार्ड. रियली आज दिस इज़ यू नो लाइक द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस अवार्ड. इट्स द हाइएस्ट ऑनर टू रिसीव इन एंटरटेनमेंट if you are an Indian, and for me this is such a great honor. आज मेरी शाम है यार. जिस तरह से आप ट्वीट करती हैं और सामने से रिप्लाई आता है, आज मैं सिर्फ दादा साहेब फाल्के अवार्ड के बारे में बात करूँगी. इट्स सच एन ऑनर. सो आई थिंक दैट्स व्हाट वी शुड बी टॉकिंग अबाउट. एंड आई हैव नेवर बीन शाय to speak about what I think of, what I feel, and I don't think I should either. So I'm very happy. Thank you, Chiki. Thank you. One second. Yeah.
अच्छा जी, ठीक है, प्रेशर डाल दिया आपने. मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों की और ये अवार्ड शो के लिए कि इन्होंने मुझे ये पुरस्कार देने का डिसीजन लिया है, और मैं बहुत खुश हूँ और आप सब लोगों ने मुझे इस साल इतना प्यार दिया है. और अगर ये पुरस्कार उस प्यार और एक्सेप्टेंस का एक रिफ्लेक्शन है तो मैं बहुत ही खुश हूँ. देखिए, मेरा ये मानना है कि जब एक एक्टर काम करना शुरू करता है या करती है तो वो कभी अवार्ड को जहन में रख के काम नहीं करते, लेकिन जब मिलता है, जब लोगों को उनका काम पसंद आता है तो हमेशा अच्छा ही लगता है. नहीं नहीं, इनका और इनका दोनों कर लेते हैं. मनीष सर ने मेरे लिए साड़ी बनाई है और पिंक मेरा पसंदीदा कलर है और उनकी डिज़ाइन है. उन्होंने कुछ अलग करने की कोशिश की है आज, और बस मुझे साड़ी पहनना बहुत अच्छा लगता है. अभी अभी पहनना शुरू किया है मैंने, तो आई होप दैट आई कैन पुल इट ऑफ. Yes, it's my first time that I'll be voting, and I think it's very important that everyone votes, especially our generation, because we're informed individuals and we need to take, it's a democracy that we're living in and we need to take it in our hands and make decisions. And Ishan is also here. जी ज़रूर यादगार रहेगी, मेरी फर्स्ट फिल्म है तो जाहिर है कि मेरे लिए हमेशा पूरी ज़िंदगी यादगार रहेगी. और आप लोगों ने इस फिल्म को इतना प्यार दिया है तो उसके वजह से और भी यादगार रहेगी हमेशा. हाँ पहले बार एंट्री, एक और बार, एक और बार, एक राइट विंग से, एक लेफ्ट विंग से. सर कैसे कैसे वैसे बताएं सर, क्या नहीं था जी? यार आई थिंक जब से कुछ आधा पौना क्रिएटिव काम करना शुरू किया था तब से इन अवार्ड फंक्शंस के बारे में सुन रहे हैं. और आई थिंक किसी भी आर्टिस्ट के लिए इससे ज़्यादा प्रिविलेज की बात नहीं हो सकती है कि वो ये अवार्ड फंक्शन अटेंड करे. और आई थिंक जब बचपन में मैं स्टेज पे चढ़ा करता था, एमसीइंग किया करता था, आरजेइंग किया करता था कुछ साल पहले, तो ऑफ कोर्स इन अवार्ड फंक्शंस का जिक्र बार बार होता था. तो ये नहीं पता था कि बॉम्बे एक दिन आके कुछ शायद यहाँ पे आने का मौका मिलेगा. या खतरनाक, आई लव द वर्ड जो आपने उठाया, खतरनाक.
रोल किए मैंने, ठीक है। डेफिनेटली जो आपने खतरनाक बोला, मैं बहुत खुश हूँ कि आपने बोला खतरनाक रोल करते हैं। सो आई मीन आई थिंक गॉड हैज़ बीन वेरी काइंड टू गिव मी द राइट स्क्रिप्ट्स। एंड कई बार आप ये चीज़ें प्लान नहीं कर पाते हैं, कई बार अपने आप स्क्रिप्ट आप तक पहुँच जाती है या आप अपने आप स्क्रिप्ट तक पहुँच जाते हैं। कुछ कहीं और किसी और से मिलने गए होते हैं और एकदम से पता लगता है कि अच्छा यहाँ पे किसी फिल्म की डिस्कशन चल रही है। सो ऐसा बहुत बार होता है, हर एक एक्टर के साथ होता है। सो आई थिंक आई हैव जस्ट बीन एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम। आई डोंट वांट टू टेक एनी क्रेडिट ऑफ यू नो ग्रैबिंग दोज अपॉर्चुनिटीज। आई वॉज जस्ट देयर एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम एंड या आई मीन आई वॉज एबल टू डू जस्टिस टू दैट। थैंक यू सो मच। थैंक यू। हाँ जी भाइयों, क्या हाल है? अरे सुमित की आवाज़ कैसे नहीं आई बताओ भाई, क्या हाल है? हाँ बताइए सर। बहुत हर अवार्ड मायने रखता है एंड दादा साहब फाल्के अवार्ड तो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। सो आई थिंक हर एक्टर, मैं हमेशा कहता रहता हूँ, हर एक्टर इसीलिए काम करता है कि उसके काम की सराहना हो, लोग उसको बताएं कि वो अच्छा काम कर रहे हैं। एंड आई थिंक अवार्ड्स एक ऐसी चीज़ है जो उस एक्टर को सबसे ज़्यादा बता देती है कि उसका काम अच्छा हो रहा है। साकिब आप हंस की तरह कि मोती चुग रहे हैं, ये मैं समझा नहीं आप, आपकी बातें थोड़ी ना मेरी निकल जाती कभी कभी। कोशिश करते हैं, आई फील लाइक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्पेस चल रही है एक्टर्स की इंडस्ट्री में और बहुत वेरीड काम हो रहा है। So I think one has to be careful that what kind of work you want to do. And of course I've made some mistakes in the past. I want to now going forward, I want to figure out that I get the best parts for myself. Started 83? Sir, prep has started. Prep has started. It's been 3 months that the prep has started. So abhi hum, we are in the phase of trying to figure out ki moonch kitni lambi hogi, kitni choti hogi, dialect kya hoga, cricket kitna hoga aur kaise hoga. So I think bahut maza aa raha hai. आई हैव बिन अ क्रिकेट लवर ऑल माई लाइफ, थोड़ा बहुत क्रिकेट खेला भी है जीवन में। सो आई थिंक मुझे ये प्रेप में बहुत मज़ा आ रहा है। जी सॉरी, हर मैच, हर क्षण, हर पल, चाहे अगर देख नहीं पाता हूँ लाइव अपने मोबाइल पे, आई रियली लव क्रिकेट यार। सो आई रियली, देखो फेवरेट प्लेयर मेरा विराट कोहली है बिकॉज वो विराट कोहली है और मैं आई नो आरसीबी शायद ऑलमोस्ट आईपीएल से बाहर हो गई है बट तब भी मैं उनको सपोर्ट करूँ। थैंक यू। दोनों का मैडम, दोनों का 7 बजे यहीं पे।
यहाँ पे वेट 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 निशान मैं यहाँ पे निशान निशान।